काश अगर ऐसा हो जाए, टॉफियों की बारिश हो जाए, बादल से पानी ना बरसे, बस टॉफियां ही गिरती जाए। मीठी मीठी रंग बिरंगी टॉफी, कितने स्वादों वाली, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी या जेली, मन को खूब ललचाने वाली। ये बच्चे कितने खुश हैं, पर ये टॉफियां क्यों नहीं खा पा रहे हैं? आओ हम इनकी मदद करें। अगर आप टॉफी के ढेर पर क्लिक करेंगे तो ये टॉफियां इन बच्चों के मुंह में आ जाएंगी। तो जल्दी से क्लिक करो। अरे वाह, आपने कर दिखाया। आप देखें, ये बच्चे और क्या गा रहे हैं। कूद कूद